हेलो गाइस, वेलकम टू ऋषित बालाजी चैनल। फिर से आप सभी को ऋषित बालाजी चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे सर्दी खांसी का लक्षण, कारण और इलाज। सर्दी खांसी किन किन कारणों से हमारे बॉडी के अंदर आता है, क्या वजह है जो हमारे बॉडी के अंदर सर्दी खांसी बार बार आता है, क्या इनका लक्षण है और किन किन कारणों से हमारा बॉडी के अंदर सर्दी खांसी पनपता है। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके लक्षण के बारे में। सर्दी खांसी के अंदर जो लक्षण है, बार बार खांसी आना। अगर आप खांसते हैं, बार बार नाक बहना, नाक बहते समय अगर बार बार आप पोंछते हैं तो उसमें आपको नाक लाल हो सकता है और नाक बहना, खांसी आना, आँखों से आंसू आना, ये भी सर्दी कारण हो सकता है। बलगम जमना, ये तो हुआ लक्षण। कभी कभी सर्दी खांसी इतना बढ़ जाता है कि हमें दम भी नहीं ले पाते हैं। इस कारण से भी आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकता है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्किप करके नहीं देखिए, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी आपके लिए जानलेवा हो सकता है। और जिस फ्रेंड ने सब्सक्राइब नहीं किया हो, ये लोग जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, बगल में बेल आइकन की घंटी है उसे भी दबा ले, ताकि आने वाला इन्फॉर्मेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। चलिए हम जानते हैं किन किन कारण के कारण हमें सर्दी जुकाम होता है। सर्दी जुकाम 200 से ज़्यादा अलग अलग वायरसों के कारण हो सकते हैं, जिनमें राइनो वायरस सबसे आम है। ये वायरस हवा में मौजूद बूंदों या सतहों पर जीवित रह सकते हैं। जब कोई बीमार व्यक्ति खांसता है या छींकता है तो हवा में वायरस के बूंदों फैल जाती हैं और वहाँ अगर हम और आप जाके वहाँ बैठते हैं या वहाँ पे हाथ लगाते हैं तो वो वायरस हमें भी संक्रमण कर देते हैं। पहला तो ये हुआ कारण। दूसरा, धूम्रपान यानी सिगरेट पीने वालों बंदों को भी सर्दी खांसी होने की संभावना बार बार रहता है। जैसे कि कोई सिगरेट पीता है, बीड़ी पीता है, गांजा पीता है, इन कारणों से भी हमारे बॉडी के अंदर सर्दी होने की संभावना ज़्यादा रहता है। और हम बात करेंगे छोटे शिशुओं के बारे में। छोटे बच्चे में सर्दी के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। कभी कभी हम और ये भी जानते हैं कि किन चीज़ों की कमी से हमारे बॉडी के अंदर सर्दी खांसी पनपता है और बार बार होता है। कभी कभी विटामिन सी की कमी से भी सर्दी होने की संभावना ज़्यादा रहती है। विटामिन डी की कमी से भी सर्दी खांसी हो सकता है और विटामिन ए की कमी से भी सर्दी होने का संभावना ज़्यादा रहता है और विटामिन ई की कमी के कारण भी सर्दी खांसी हो जाता है। सर्दी लगने का खतरा बढ़ सकता है, क्योंकि वे प्रतिरक्षण प्रणाली को मजबूत बनाते हैं। विटामिन सी, विटामिन डी, विटामिन ए और विटामिन ए, ये सभी के कारण हमारे बॉडी के अंदर सर्दी खांसी हो सकता है। चलिए हम जानेंगे इनकी उपचार के बारे में, इनका इलाज क्या है। अगर हमें सर्दी खांसी हो जाए तो हम कौन कौन सी दवा ले सकते हैं जो हमें सर्दी खांसी से बचा सकता है। सबसे पहले हम कफ सिरप ले सकते हैं, एमरोडिल एलेक्स सिरप, जो आप अगर 18 साल के हैं, एडल्ट हैं, तो 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम TDS ले सकते हैं। और साथ में आप मोन्टीना एल, एक गोली सुबह, एक गोली शाम ले सकते हैं। और साथ में टैक्सिम टैबलेट, टैक्सिम 200 mg, एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम ले सकते हैं। अगर आपको गैस का प्रॉब्लम है, एसिडिटी बनता है, तो उसमें आप अपने मुताबिक जो आपको गैस की गोली सूटेबल है वो आप ले सकते हैं। आपने जाना कि कैसे सर्दी खांसी का लक्षण क्या है, कारण क्या है और उपचार क्या है।
ये वीडियो आपको जानकारी देने के लिए था। आप इस वीडियो से दवा मंगाकर न खाएं। इस वीडियो में देखा हुआ चीज़ ऐसा न करें, क्योंकि आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श लेकर के ही ये दवा को खाएं। कभी कभी साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। हम इनकी साइड इफ़ेक्ट कोई देखा नहीं गया। अगर साइड इफ़ेक्ट होता है तो नोजिया, वोमिटिंग, पेट में दर्द, ऐंठन, ये ऐसी हो सकता है। तो चलिए, अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बगल में बेल आइकन की घंटी है उसे भी दबा दें।